स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे चैनल पर। काफी बच्चे डरे हुए हैं, परेशान हैं कि बोर्ड पेपर फरवरी में है, मार्च में है, तो उनको डरने की कोई जरूरत है। सबसे ज्यादा बच्चों को लग रहा है मैथमेटिक्स में, तो डरने की कोई जरूरत नहीं है। अग्रसर वापस चैनल पर आ चुके हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो, आपको कोई भी इश्यू, जो किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको किस टॉपिक से किस टॉपिक और किस चैप्टर के वीडियोज आपको चाहिए, कौन से क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम है, उसका सोल्यूशन मैं आपको 24 आवर्स के अंदर ही आपके सामने प्रोवाइड कराऊंगा वीडियो सोल्यूशन के थ्रू। और रही बात कि किसी भी पर्टिकुलर एनी अदर सब्जेक्ट में भी, एनीथिंग, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ एंड बायोलॉजी, प्लीज टेल मी in the comment section box. Okay, thank you.